हेलो गाइस, अस्सलाम वालेकुम। कैसे आप सभी भाई? उम्मीद करता हूँ सभी खैरियत से होंगे। तो मेरे भाइयों, आज की वीडियो का टॉपिक है कबूतर की नज़ले की और आँख की बीमारी का इलाज कैसे करें। आप वीडियो में बने रहना। अगर आपने पूरी वीडियो देख ली तो मैं आपसे गारंटी से कहता हूँ कि आप अपने कबूतर को एक ही खुराक में इंशाल्लाह एक ही दिन में 4 से 5 घंटे के अंदर बिल्कुल ठीक कर दोगे। बताऊँगा आपको क्या लेना है। आपको लेना है सिप्लोक्स डीजेड और दूसरा है बेटमासोल, और भाई एक है मॉक्स 250 mg। आपको करना क्या है, आपको लेनी है एक टेबलेट निकाल लेनी है। एक गोली के साथ में आपको एक गोली निकाल लेनी है और इसके साथ में आपको बेटमासोल की 4 टेबलेट लेनी है। बेटमासोल की 4 टेबलेट ले लेनी है। पूरी बना के दिखाऊंगा। और भाई अगर आपने इस्तेमाल कर लेना इंशाल्लाह सब दवाइयों को भूल जाओगे। गारंटी से कह रहा हूँ इस बात, मेरी खुद की आजमाई हुई है दवाई। ठीक है, इंशाल्लाह एक ही दिन में 1 से 2 खुराकों बिल्कुल कंप्लीट। ठीक, आपको 4 टेबलेट लेनी है बेटमासोल की और एक लेनी है सिप्लोक्स डीजेड। आपको माम जिस्ते में डाल लेनी है ऐसे, और इसको पीस के इसे पीस देते हैं। आपको पीसने के बाद इसमें मॉक्स 250 mg के 3 कैप्सूल डालने हैं। 1, 2 और 3। एक गोली के साथ में 4 बेटमासोल, 3 मॉक्स 250 mg। ऐसे इसका खोल लेना है कैप्सूल को और इसी दवाई में आपको मिला देंगे। 1, 2 और तीसरा है ये। ठीक है भाई, इसे एक बार फिर से मिला लेते हैं। बिल्कुल बारीक पीस लेनी है। भाई कबूतर पालते हैं, उनके पास में ये दवाई होनी जरूरी है सर्दियों में। सर्दियों में कबूतर को नजले की बीमारी सबसे ज़्यादा होया करती है। और आँख का बहना, आँख से पानी आना, बिल्कुल एक दिन में गारंटी से दे रहा। अगर आपने पूरी वीडियो देखकर जैसे बताए अनुसार इस्तेमाल कर लिया इंशाल्लाह एक दिन में बिल्कुल ठीक है। अब आपको क्या करना है, ये जो दवाई है आपके 10 कबूतरों की खुराक हो चुकी है। आप इसकी 8 खुराक भी बना सकते हो। आप इसे पीस के घर में रख लीजिए, आप किसी भी बर्तन में रख सकते हो। अब इसमें रखने के बाद आपको करना क्या है, जिस भी कबूतर को आपको लगे कि हमारा कबूतर ये बीमारी की चपेट में है, जिस भी कबूतर की आँख आ रही हो तब भी यही दवाई देनी है। और आँख की बीमारी में भी, गले में चिपचिपापन, उसमें भी यही दवाई काम करेगी। कबूतर थोड़ा सुस्त बैठा हुआ है, उसमें भी यही दवाई काम करेगी। आपने अगर ये दवाई इस्तेमाल कर ली तो आप अपने कबूतरों को 5 से 6 बीमारियों से बिल्कुल बचा के रखोगे मुकम्मल। आपको मैं बताऊंगा दवाई कितनी देनी है। आपको करना क्या है, ऐसे सिरिंज निकाल लेनी है। मैं आपको पूरा प्रोसेस समझा रहा हूँ। और ये तो मैं इससे बना रहा हूँ। आपको चमची का पिछली साइड से हिस्सा ऐसे लेना है, ऐसे। इतनी दवाई आपको लेकर सीरीज में डाल लेनी है। ठीक है भाई, डालने के बाद आपको इसमें 5-6 ml पानी, 5 ml हुआ है। 5 से 7 मिनट आपको ऐसे मोड़ में इसकी मिला लीजिए। और मैं अब आपको इसे कबूतर को दे के दिखाऊंगा। ठीक है भाई, छोटा सा प्रोसेस है, इंशाल्लाह मुकम्मल इलाज है। मैं आपको कबूतर को दे देता हूँ। वैसे तो भाई कबूतर देख लीजिए, वैसे तो कबूतर बिल्कुल ठीक है, नॉर्मल है, लेकिन थोड़ा सा ढीला बैठा हुआ है। ठीक है, तो देख लीजिए
पट्टे का शौक कीजिए, कैसा है बताइएगा। और इसको मैं आपको दवाई देकर दिखाता हूँ, ठीक है। ये कभी खिला दे, ये आपको ये दवाई कबूतर को ऐसे पकड़ के और ऐसे बड़ी आराम से आपका कबूतर, ठीक है। तो भाइयों आपका कबूतर इंशाल्लाह बिल्कुल एक ही दिन में ठीक हो जाएगा। अगर आपके कबूतर दाना कम चुग रहा है, आपके कबूतर सुस्त बैठा हुआ है, आपका कबूतर नजले में है, आपका कबूतर गले में खड़ खड़ सी की आवाज़ आ रही हो, आपसे पानी बह रहा हो, इंशाल्लाह आप इस दवाई को दीजिए। आप अपने घर में बना के रख लीजिए। जब भी आपके कबूतर, किसी भी कबूतर के कोई भी दिक्कत हो, तभी आप ऐसे जो मैंने आपको प्रोसेस बताया है ऐसे ही करना है। ऐसे देने के बाद कबूतर को छोड़ देना। 4 घंटे के बाद आप देखोगे इंशाल्लाह आपका कबूतर बिल्कुल नॉर्मल मिलेगा। तो भाइयों अगर आपको जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और भाई दोस्तों के पास शेयर करें, ठीक है। तो भाइयों मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में किसी दूसरे टॉपिक के साथ। खुदा हाफिज़।